तो यार आपने कभी अगर IMT गाड़ी नहीं चलाई तो इस वीडियो में जानेंगे कि IMT गाड़ी को चलाते कैसे हैं। दरअसल ऑटोमेटिक और मैनुअल से ये गाड़ी थोड़ा सा अलग होती है, इस ट्रांसमिशन में थोड़ा सा चेंजेस है। अब होता क्या है कि इसमें गियर तो आपको मैनुअली मिलते हैं, लेकिन इसमें आपको क्लच का पेडल नहीं मिलता। देखिए एक्सीलेटर है, एक्सीलेटर ब्रेक है, लेकिन क्लच नहीं है, ठीक है। IMT 2020 में लॉन्च किया था, किया और हुंडई की गाड़ियों में सिर्फ देखने को मिलता है। और IMT का मतलब होता है इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन। और अब इसको चलाते कैसे हैं वो जान लेते हैं। ब्रेक पे पैर रखना है और गियर डालना है, जैसे मैनुअल गाड़ी में आप डालते हो। उसके बाद हैंड ब्रेक डाउन करना है और जैसे ही आप ब्रेक से पांव हटाओगे ऑटोमेटिक की तरह आपकी गाड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगी। देखिए, ठीक है। अब अपनी नीड के अकॉर्डिंग जैसे आप मैनुअल गाड़ी में गियर शिफ्ट करते हो वैसे ही सेम करना है। अब देखिए